ओ दाता तेरियां रमज़ां कुछ समझा ते कुछ ना समझा, तू मैनू ये समझा दे मैं समझा के ना समझा। जय महाकाल। संतो, ईश्वर के रमज़ां हम नहीं समझ पाते। ईश्वर के रंग, ईश्वर के खेल हमारी समझ से बहुत परे है। फिर भी यही प्रार्थना बाबा से हमेशा है कि हम ना समझो को भी इतनी समझ दे कि तेरी समझ को समझ सके हम। क्योंकि कलयुग में हर कोई ना समझ है, कोई भी हो, चाहे मैं ही क्यों ना हो, हमें उसकी रहमतों का नहीं पता है, जान भी नहीं सकते। बस ये प्रार्थना कर सकते हैं कि बाबा हमें थोड़ी सी समझ दे देना कि हम तुम्हें समझ जाए, तुम्हें पालें, तुम्हें आत्मा में बसा लें बस, और बाकी सब तू करने वाला है, देने वाला है। तमन्ना जीवन में तुम्हें पाने की है, बाकी इच्छाएं तो टेम्पररी हैं। चाह, पैसा, शोहरत, ये सब टेम्पररी चीजें हैं। राजा हो या रंक, सब चले गए इस धरती से, किसने क्या पा लिया। जिसने तुम्हें पा लिया उसने सारा जहां कमा लिया। इससे बड़ा और कुछ नहीं है जीवन में। जीवन में आप कुछ भी कर लो, कुछ भी कर रहे हो, टेक्नोलॉजियां लोगों को मूर्ख बनाना, तरह तरह की बातें करना, सिर्फ एक चीज हम भूलने लग गए हैं जीवन में, वो है ईश्वर का नाम, अपने बाबा का नाम। और कुछ लोग कहेंगे कि हम तो बाबा का नाम लेते हैं, हम तो मंदिर भी जाते हैं। मैंने देखा है भेड़ बकरियों की तरह मंदिर में लोग दिन देख के जाते हैं और एक औपचारिकता करके आ जाते हैं। तुम्हारा शिवलिंग पे घंटों बैठ के कभी तिलक लगाना, कभी जल चढ़ाना, कभी दूध चढ़ाना, कभी शहद लगाना, लगा लो जितना मर्जी। अगर उसे तुमने यहां नहीं बसाया ना, अपने अंदर नहीं समाया, तो व्यर्थ है तुम्हारी ये काया। बैठो मंदिर में 2-2 घंटे भी, भेड़ बकरियों की तरह जाओ, दिन देख के, सोमवार देख के, शिवरात्रि देख के, मंगलवार देख के, लगाओ टीके, चढ़ाओ तेल। जब तक वो सामने वाला ना, जिसकी तुम पूजा कर रहे हो, जिसको इतना समय लगा रहे हो, वो तुम्हारे यहां नहीं है, आत्मा में नहीं है, कुछ नहीं है। 4 धाम कर लो, जीवन में कुछ भी कर लो, जब तक बाबा का वास तुम्हारे अंदर नहीं है, तुम्हारे अंदर आत्मा में नहीं है, आत्मा से जब तक पूजा नहीं करोगे, आत्मा की जोत जब तक नहीं जलाओगे, तब तक तुम जो मर्जी कर लो जो मर्जी, चाहे तुम्हें उससे संतुष्टि हो जाए, लेकिन वो संतुष्टि टेम्पररी है। जो यहाँ जोत जली है, आत्मिक जोत, वही असल संतुष्टि है, वही असल जीवन है, वही असल पूजा है, वही असल मंदिर है। जय महाकाल।